This is your MSN class. So can anyone tell me what we have discussed in the last class? Then stroke. Stroke. Okay, very nice. So we have discussed stroke in the last class. So we have discussed already what is cerebrovascular accident, its definition, etiology. Etiology is being divided into two categories, that is non-modifiable and modifiable. So we have discussed etiology, then causes we have discussed. उसके बाद हमने डिस्कस किया था टाइप्स ऑफ स्ट्रोक, जिसमें हम इस्चीमिक स्ट्रोक ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. इस्चीमिक स्ट्रोक में भी हम लोगों ने कौन कौन से इस्चीमिक स्ट्रोक होते हैं वो डिस्कस किया है. देन क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन डिस्कस किया था, उसका डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन मैनेजमेंट तक वी हैव ऑलरेडी डिस्कस किया. हु इज प्लेइंग द म्यूजिक, प्लीज शट इट डाउन. Okay, so now today we will be discussing about hemorrhagic CVA. So what is ischemic CVA? Can anybody please tell? Kyunki hum logon ne last class mein usko discuss kar liya hai. So what is ischemic CVA? Give the answer very fast so we can continue with the class. What is ischemic CVA? Anybody? Devang, Divyanshi, Kunal, anybody can answer ischemic CVA? ओके फाइन. आई थिंक आप लोग को अंडरस्टैंड करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो जो भी लैंग्वेज में हिंदी इंग्लिश आपको समझने में इजी हो वो मुझे प्लीज बता दीजिए. तो बिफोर हेडिंग टुवर्ड्स द हेमरेजिक सीवीए, फर्स्ट वी विल जस्ट गिविंग अ जेस्ट ऑफ इस्चीमिक सीवीए. तो इस्चीमिक सीवीए इज रिजल्ट्स फ्रॉम इनएडिक्वेट ब्लड सप्लाई टू द ब्रेन फ्रॉम पार्शियल और कंप्लीट ऑक्लूजन ऑफ एन आर्टरी. सो द आर्टरी विच इज सप्लाइंग टू द ब्रेन टिश्यूज, जो भी हमारी आर्टरी होती है कैरोटिड आर्टरी सप्लाइंग टू द ब्रेन टिश्यूज, द कैरोटिड आर्टरी इज फुल्ली दैट इज कम्प्लीट और पार्शियली ऑक्लूडेड. तो ऑक्लूजन का मतलब स्टॉपेज. तो इफ देर इज एनी ऑक्लूजन, पार्शियल और कंप्लीट ऑक्लूजन इन द कैरोटिड आर्टरी और द आर्टरी सप्लाइंग टू द ब्रेन which results in inadequate blood flow to the brain. Brain ko jab tak easy blood flow nahi hoga, complete blood flow nahi hoga, needed blood flow nahi hoga, that will results in the ischemic CVA. Ischemic means loss of blood supply to the any part of the brain. It will leads to ischemic CVA. Now comes to the hemorrhagic CVA. A hemorrhagic CVA is also known as intracerebral hemorrhage or ICH, which occurs when a blood vessel ruptures and blood accumulated in the tissue. So, abhi ischemic CVA mein kya ho raha tha? Ischemic CVA occurs when there is decreased blood supply. Ab there is decreased blood supply due to two reasons: either partial occlusion in the artery supplying the blood or complete occlusion of the artery which is supplying the blood to the brain tissue. Now, hemorrhagic CVA mein kya ho raha? A hemorrhagic CVA is also known as intracranial hemorrhage, which occurs when a blood vessel ruptures and blood accumulated in the brain tissue. So, hemorrhagic CVA mein kya hota hai ki when the patient is having any kind of occlusion, या patient को hypertension है जिसको हम treat नहीं कर रहे हैं, या untreated migraine है, या intracranial pressure increase हो गया है, any reason जिसकी वजह से there is rupture in the blood vessel, जो arteries हमारे blood supply कर रही हैं brain को, there will be rupture in that. So if there is rupture in the arteries, it will leads to accumulation of the blood in the surrounding tissue. It will leads to accumulation of blood in the surrounding brain tissue, which will what it causes. जो brain तक हमारी arteries oxygen and blood supply कर रही हैं, वो क्या करेंगे? उनका blood surrounding areas में increase होने लग जाएगा, क्योंकि artery जो है वो rupture हुई है. And जो areas तक, जो tissues तक, जो सेल्स तक ब्लड सप्लाई होना चाहिए था वो अभी नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से पेशेंट को हेमरेजिक सीवीए होगा, यानी कि सेरिब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट होगा. ओके, व्हाट इट डज, इट पुट्स प्रेशर ऑन द ब्रेन एंड कॉजेज अ लॉस ऑफ ब्लड टू द सराउंडिंग एरिया. यानी कि हमारा ब्रेन है, जो हमारा ब्रेन है उसके अंदर जो वेसल्स हैं, आर्टरीज हैं, वो ब्लड सप्लाई कर रहे हैं. फाइन, तो अभी क्या हो रहा है कि इस्चीमिक सीवीए में क्या हो रहा था कि ड्यू टू एनी टाइप ऑफ अक्लूजन, ना कोई रप्चर है, ना कोई स्वेलिंग है, ना कोई इंजरी है, ना कोई इन्फेक्शन है,
बट ड्यू टू अक्लूजन, वहाँ पर अक्लूजन हो रहा है, वो फैट डिपोजिशन हो सकता है, वो प्रोटीन डिपोजिशन हो सकता है, कैल्सिफिकेशन हो सकता है, फिर उसके बाद में किसी भी तरीके का इन्फ्लेमेशन हो सकता है, जिसकी वजह से नॉर्मल अमाउंट ऑफ ब्लड वो आगे ब्रेन टिश्यूज तक नहीं पहुँच रहा है, दैट इज इस्चीमिक. एंड हेमरेजिक क्या है, देयर इज नो अक्लूजन इन द ब्रेन वेसल्स, बट ड्यू टू इंक्रीज हाइपरटेंशन, जब किसी भी पेशेंट को बहुत ज़्यादा अनट्रीटेड हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, दीज आर द कॉजेज, डायबिटीज़ है जिसकी वजह से ब्रेन के ऊपर प्रेशर डल रहा है, या जो आर्टरीज ब्लड सप्लाई कर रहे हैं ब्रेन को उनके ऊपर प्रेशर आ रहा है जिसकी वजह से वो रप्चर हो गई हैं. एंड व्हेन द आर्टरीज आर गेटिंग रप्चर्ड, इट विल लीड्स टू डिक्रीज ब्लड फ्लो टू द टिश्यूज, बट द ब्लड विल सराउंडेड इन द ब्लड विल अक्यूमुलेटेड इन द सराउंडिंग ऑर्गन्स इन द brain, that will increases the pressure on the brain which leads to brain swelling and meningitis. So hemorrhagic CVA is when there is intracranial hemorrhage or when there which occurs due to blood vessel rupture and blood accumulated in the tissue. Yani ke hemorrhagic CVA is due to rupture in the blood vessels, there is accumulation of the blood in the surrounding tissues of the brain, that is known as hemorrhagic CVA. Now comes to the etiology, क्या क्या reasons हो सकते हैं. अब reasons last जब मैंने आपको ischemic CVA पढ़ाया था उसमें मैंने आपको दो चीज़ें बताई थी, एक था non modifiable, एक था modifiable factors. Non modifiable factors means we cannot change because age is non modifiable, age को we cannot change, age कि किसी की एज अगर 55 इयर्स है उसको सीवीए हुआ है तो हम एज को कम कर सकते हैं, नो. तो मॉडिफाइबल मींस वी कैन चेंज, लाइक डिजीज कंडीशन, अगर किसी पेशेंट को हाइपरटेंशन है तो विद मेडिकेशंस, विद डेली लाइफ एक्टिविटीज और लाइफ स्टाइल चेंजेस की चेंजेस के साथ वी कैन डिक्रीज द अमाउंट और वी कैन डिक्रीज द डिजीज कंडीशन. देन डायबिटीज किसी को है, ओबेसिटी किसी को है, या किसी भी तरीके का इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस अगर ब्रेन के अंदर हो रहा है तो वी कैन डिक्रीज द अमाउंट ऑफ डिजीज कंडीशन एंड वी कैन सब्साइड फाइनली. तो नॉन मॉडिफाइबल एंड मॉडिफाइबल का डिफरेंस ये होता है. तो इटियोलॉजी इज बीइंग डिवाइडेड इन टू कैटेगरीज, सेम नॉन मॉडिफाइबल एंड मॉडिफाइबल. तो क्या क्या इटियोलॉजी है, नॉन मॉडिफाइबल में आपका सेम चीजें आएंगी जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ी थी. क्या क्या थी वो, एज अबव 65 ईयर्स, देन जेंडर ज़्यादा मेन में होता है कम फीमेल में होता है, देन रेस अफ्रीकन अमेरिकन, एंड किसी को अगर फैमिली हिस्ट्री है, अगर किसी को भी फैमिली हिस्ट्री है रिगार्डिंग एनी स्ट्रोक, डायबिटीज, फिर हाइपरटेंशन या एनी कंजेनिटल डिसऑर्डर्स, तो ये आगे विद फैमिली पास ऑन हो सकते हैं. तो नॉन मॉडिफाइबल फैक्टर्स हैं आपके एज होगा, जेंडर होगा, रेस होगा, रेस दैट इज African American and family history. Then comes to the modifiable. अब modifiable में we can modify. Modifiable में first factor आता है आपका aneurysm. First factor है aneurysm. Aneurysm is abnormal bulging of the arteries supplying to the brain. Blood supplying blood to the brain. That is known as aneurysm. और aneurysm आपका already cover हो चुका है. Then आता है आपका chronic hypertension. Chronic hypertension की वजह से क्या होता है? Normal blood pressure is when the arteries or when the blood is putting pressure over the arteries, that is being converted into the blood pressure. The chronic hypertension is known as when the blood pressure is above 160 mmHg, so that is chronic hypertension. अभी क्या होता है कि अगर किसी individual को increased blood pressure है या hypertension है तो वो क्या करेगा, blood का flow increase होगा, and when there is increased blood flow in the arteries, it will put the pressure over the arterial wall, and with the time or without treating the hypertension, it will lead to rupture in the blood vessels. It will lead to rupture in the blood vessels, which can further increases the intracranial pressure and it leads to hemorrhagic CVA. So this is the reason why chronic blood pressure or chronic high blood pressure is being included in the CVA. Then inflammatory disease process. अगर किसी को meningitis है, encephalitis है, इस तरीके के disease condition क्या करते हैं, when there is inflammation in the brain tissues, it will put pressure on the arteries which are supplying to the brain cells. Then thinning of the blood vessels. Abnormally blood vessels का जो diameter है वो thin होता जा रहा है, या फिर उनके अंदर rupture हो गया है किसी तरीके का, किसी भी तरीके का plaque formation है, that will put pressure on the blood vessels. Then atriovenous malformation. This condition is most of the time congenital. Atriovenous
माल फॉर्मेशन यानी कि जो आर्टरीज हैं एंड वेन्स हैं उनका ओपनिंग, उनका जो फॉर्मेशन है दैट इज एबनॉर्मल, दैट इज नोन एज एट्रोवेनस माल फॉर्मेशन. देन ओवर ट्रीटमेंट विद ब्लड थिनर्स. ब्लड थिनर्स क्या क्या होते हैं हमारे, जो हमारे ब्लड की विस्कोसिटी को डिक्रीज करते हैं, और ज़्यादातर हम ब्लड थिनर्स किन पेशेंट्स को देते हैं, जो हाइपरटेंसिव पेशेंट्स होते हैं, ताकि ब्लड इजीली फ्लो करे वेसल्स के अंदर. ब्लड क्लॉटिंग के चांसेस को वी कैन रिड्यूस द चांसेस ऑफ ब्लड क्लॉटिंग बाय हेल्प ऑफ ब्लड थिनर्स. तो अगर पेशेंट्स को ओवर ट्रीटमेंट दिया जा रहा है विद ब्लड थिनर्स, ब्लड थिनर्स के साथ में क्या होगा कि ब्लड का जो विस्कोसिटी है वो भी डिक्रीज हो जाएगा एंड इट विल exert the pressure over the arteries which leads to rupture of the blood arteries. Then trauma, head injury, accidental injuries. Then physical inactivity. अभी physical inactivity क्या करता है कि हमारी body relaxation में है. जब आप physically inactive हो तो body relaxation में होती है, और जब body relaxation में होती है तो it increases the intracranial pressure. It increases the intracranial pressure and when there is extra intracranial pressure over the brain, it will lead to decompression of the arteries which are supplying blood to the brain. Fine. Heavy drinking, then use of illegal drugs like cocaine ho gaya, heroin ho gaya. So same, jo hamara diabetes hamari body ke upar asar karta hai. Diabetes ka kya effect hota hai hamari body ke andar? Diabetes means hyperglycemia. When there is increased glucose level in the blood, that will lead to the blood viscosity to be increased. And when there is increased blood viscosity, the blood flow is very less. इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी body identify करती है कि body resting condition में है. And if our body is identifying that we are in resting condition में, तो blood supply brain को कम हो जाएगा. That will lead to increased pressure over the brain to compensate for the less blood supply and it will leads to accumulation of intracranial pressure or it will leads to accumulation of intracerebrospinal fluid which leads to the increased compression over the arteries which are supplying the brain. तो इसकी वजह से जो इलीगल ड्रग्स लेते हैं या किसी पेशेंट को हाई कोलेस्ट्रॉल होता है, हाई डायबिटीज होता है, इन सब की वजह से बॉडी अल्टरनेटिवली अफेक्ट करती है और बॉडी हमारे सप्लाई को एकोमोडेट करने की कोशिश करती है, कॉम्पनसेट करने की कोशिश करती है. एंड व्हेन बॉडी इज कॉम्पनसेटिंग फॉर समथिंग एल्स, इट विल इंक्रीजेस द इंट्राक्रेनियल प्रेशर बिकॉज ऑफ एबनॉर्मल सेक्रीशन ऑफ सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड. फाइन. देन कार्डियोवेस्कुलर डिजीज, अगर किसी को कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है या किसी को पल्मोनरी स्टीनोसिस है या किसी पेशेंट को मिट्रल स्टीनोसिस है, मिट्रल रीगर्जिटेशन है, मिट्रल वॉल प्रोलैप्स है, इसकी वजह से क्या होगा, ब्लड फ्लो या ब्लड सप्लाई टू द ब्रेन इज नॉट प्रॉपर, जिसकी वजह से डिक्रीज ब्लड सप्लाई होगा एंड डिक्रीज ब्लड सप्लाई की वजह से हेमरेजिक शॉक होगा. फाइन. देन पर्सनल और फैमिली हिस्ट्री ऑफ, पर्सनल में अगर किसी को ऑलरेडी स्ट्रोक हो चुका है तो देयर विल बी 69% चांसेस ऑफ और 69-80% चांसेस ऑफ रीअकरिंग ऑफ द स्ट्रोक. तो अगर किसी को पर्सनल हिस्ट्री है ऑफ स्ट्रोक और फैमिली हिस्ट्री है किसी को ऑफ स्ट्रोक, तो दे कैन लीड टू अनदर एपिसोड ऑफ स्ट्रोक. देन एज और हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स में आते हैं आपके बर्थ कंट्रोल पिल्स और हॉर्मोनल थेरेपीज. नेक्स्ट व्हाट वी आर डिस्कसिंग इज पैथोफिजियोलॉजी. इटियोलॉजी सबको समझ आ गया. इटियोलॉजी में एक बार फिर से बता देती हूँ. इटियोलॉजी में आपकी दो चीजें आती हैं, मॉडिफाइबल एंड नॉन मॉडिफाइबल. सो नॉन मॉडिफाइबल में कौन कौन से फैक्टर्स आएंगे, एज आएगा, जेंडर आएगा, रेस आएगा एंड फैमिली हिस्ट्री. एज, जेंडर, रेस एंड फैमिली हिस्ट्री. तो एज, इफ अ पर्सन इज 65 ईयर्स ऑफ एज, उनको ज्यादा स्ट्रोक होने के चांसेस रहते हैं. और अबव 65 ईयर्स ऑफ एज, क्योंकि धीरे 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 जो ब्रेन के सेल्स हैं, नॉट ओनली ब्रेन बट ऑल द बॉडी सेल्स एंड ऑल द बॉडी स्ट्रक्चर्स आर गेटिंग डीजनरेटेड, तो इसकी वजह से एज इज अ नॉन मॉडिफाइबल फैक्टर. एज हो गया. देन आपका जेंडर, मेन यूज टू have more stroke history than females, then race, African Americans and family history or genetics. Fine. And non then modifiable mein kya kya cheeze aati hain, aapki aneurysm, chronic blood pressure, chronic high blood pressure, then inflammatory disease condition, thinning of the blood vessels, atriovenous malformation, over treatment with blood thinners, trauma, physical inactivity, heavy drinking, use of illegal drugs, then high cholesterol, diabetes,
cardiovascular diseases, personal or family history of stroke, then hormones. Hormones में आता है example के लिए birth control pills और hormonal therapy. So these are the etiological factors. Then comes to the pathophysiology. So pathophysiology includes, so when you are writing pathophysiology, you write like due to the causes which leads to with the arrow. तो ऐसे ही आपने लिखना है. तो इसमें क्या क्या होगा, ड्यू टू द कॉजेज. अब कॉजेज तो मैंने आपको इतने सारे बताए हैं, जैसे आपका एन्यूरिज्म हो गया, क्रॉनिक हाइपरटेंशन हो गया, सो यू कैन एज्यूम एनी कॉजेज. एग्जाम्पल के लिए वी आर एज्यूमिंग एन्यूरिज्म. तो अगर पेशेंट को एबनॉर्मल बल्जिंग ऑफ द ब्लड वेसल्स है तो दैट इज नोन एज एन्यूरिज्म. एन्यूरिज्म का ट्रीटमेंट अगर नहीं किया जाता तो इट कैन इजिली बर्स्ट, इट कैन इजिली रप्चर विद टाइम, बिकॉज अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर है तो वो वैसे ही वेसल वॉल्स को थिन कर रहा है, और व्हेन देयर इज ऑलरेडी थिनिंग एंड बल्जिंग इट विल लीड टू रप्चरिंग. फाइन, देन सो कहां से हमने शुरू किया था, ड्यू टू द कॉजेस. कॉजेस क्या है आपके, एन्यूरिज्म विच लीड्स टू इंक्रीज्ड इंट्राक्रेनियल प्रेशर. तो अगर किसी भी सपोज एग्जाम्पल के लिए, क्योंकि हमारे ब्लड वेसल्स जो होते हैं वो पाइप लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे नॉर्मल घर में पानी सप्लाई होता है, गैस सप्लाई होता है, तो वो नॉर्मली पाइप्स के थ्रू सप्लाई होता है. उसी तरीके से हमारी बॉडी के अंदर जो पूरा का पूरा ब्लड है, वो सुपीरियर वेना कैवा हो गया, इंपीरियर वेना कैवा हो गया, कोरोनरी आर्टरी हो गया, हमारे बॉडी में सिस्टम से लेकर हार्ट तक, हार्ट से लेकर फिर सिस्टम्स तक जो भी ब्लड सप्लाई होता है वो आर्टरीज एंड veins के through supply होता है. तो ये arteries and veins you can assume them as like pipe-like structure. Fine. तो if there is suppose आपके जो body है उसके अंदर एक pipe है जो blood को brain तक लेके जा रहा है, और एक pipe है जो blood को brain से वापस heart तक लेके जा रहा है, ठीक है. तो अभी क्या हो रहा है कि जो पाइप जो है या जो आर्टरी आपके ब्लड को फ्रॉम हार्ट टू ब्रेन लेके जा रही है, उसका डायमीटर है 4 centimeters. जस्ट इट, दिस इज जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल. 4 centimeter डायमीटर इज वेरी वेरी मच, तो किसी भी आर्टरी का डायमीटर इतना नहीं होता है. आई एम जस्ट गिविंग यू एन एग्जाम्पल. तो समझने की कोशिश करो कि जो आपकी आर्टरी है, कैरोटिड आर्टरी है, उसका डायमीटर है 4 centimeter, ठीक है. अभी क्या हो रहा है कि जो आपके बाकी के स्ट्रक्चर्स हैं, सपोज आपने ये पाइप को एक बकेट के अंदर और एक बॉक्स के अंदर रखा है, उस बॉक्स के अंदर 4 pipes हैं, ठीक है. 2 pipes आपके ब्लड सप्लाई कर रहे हैं टू द ब्रेन, और 2 pipes आपके ब्लड सप्लाई कर रहे हैं फ्रॉम द ब्रेन टू द हार्ट. तो अब क्या है, इन 4 pipes के बीच में कुछ कुछ स्पेस है, ठीक है. तो अभी क्या होगा कि ड्यू टू इन्फ्लेमेशन या फिर ड्यू टू एन्यूरिज्म, एन्यूरिज्म की वजह से एक पाइप जो है उसके अंदर एबनॉर्मल बलून लाइक स्ट्रक्चर बन गया है, एबनॉर्मल बलून लाइक स्ट्रक्चर बन गया है. तो इसकी वजह से क्या होगा, द स्पेस बिटवीन 2 arteries इज बीइंग डिक्रीज्ड. दोनों आर्टरीज के बीच का जो डिफरेंस है, डिस्टेंस है, वो डिक्रीज हो जाएगा. इसकी वजह से क्या होगा कि जिस आर्टरी के अंदर जो बलून लाइक स्ट्रक्चर और एन्यूरिज्म हो गया था, उस आर्टरी के अंदर प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, प्लस उस एन्यूरिज्म की वजह से जो सेकेंड आर्टरी थी उसके ऊपर भी प्रेशर एग्जर्ट हो जाएगा. तो अभी क्या होगा, इट विल लीड्स टू इंक्रीज्ड इंट्राक्रेनियल प्रेशर, इट विल लीड्स टू इंक्रीज इंट्राक्रेनियल प्रेशर. तो क्या कॉज था आपका, ड्यू टू द कॉजेस. एग्जाम्पल के लिए वी हैव टेकन एन्यूरिज्म, इट विल लीड्स टू इंक्रीज्ड इंट्राक्रेनियल प्रेशर विच कैन फर्दर लीड्स टू ब्रेन एडिमा. एडिमा इज एक्यूमुलेशन ऑफ एबनॉर्मल फ्लूइड. तो अभी क्या हो रहा है कि ड्यू टू रप्चरिंग, क्योंकि हमारा हेमरेजिक सीवीए क्या होता है कि इट अकर्स व्हेन अ ब्लड वेसल रप्चर्स. तो एन्यूरिज्म है, एंड एन्यूरिज्म्स आर प्रोन टू गेट रप्चर्ड वेरी इजीली. तो अभी इंट्राक्रेनियल प्रेशर इंक्रीज हो गया. अब जैसे इंट्राक्रेनियल प्रेशर इंक्रीज हुआ, इट विल लीड्स टू ब्रेन एडिमा, क्योंकि रप्चरिंग है. रप्चरिंग की वजह से सिर्फ हमारे ब्रेन के अंदर ही पूरा ब्लड एक्यूमुलेट होता जा रहा है, वो कहीं और बाहर नहीं निकल रहा है, कान से, नोज से, वो जो है ब्लड है वो बाहर नहीं आ रहा. तो वो कहाँ एक्यूमुलेट होगा, पूरा का पूरा वो ब्लड जो है वो हमारे ब्रेन के अंदर ही एक्यूमुलेट होगा, विच लीड्स टू ब्रेन एडिमा और नोन एज ब्रेन एडिमा, विच फर्दर मोर लीड्स टू डिसलोकेशन ऑफ ब्रेन स्ट्रक्चर्स. तो अभी क्या होगा कि हमारे जब ब्रेन के अंदर द ब्लड इज गेटिंग एक्यूमुलेटेड, एंड टू गेट दिस एक्यूमुलेटेड
to get the blood to be accumulated in the blood brain, it will lead to dislocation of the structures which are already present in the brain to away from their original site. Yani ke suppose aapki classroom hai, ab aapki classroom mein seating capacity 40 hai, 40 students ka seating capacity hai, but now क्या हो रहा है कि 5 स्टूडेंट्स आपकी क्लास में और आ गए, ठीक है? तो अब क्या होगा कि आपको अपनी चेयर्स जो हैं वो आगे मूव करनी पड़ेंगी, जो आपकी ओरिजिनल जगह है वहां से आगे मूव करना पड़ेगा. क्यों? क्योंकि आपको वो 5 कैंडिडेट्स जो आए हैं नए, उनको भी एक्युमुलेट करना है ना क्लास के अंदर. तो आप क्या करोगे, थोड़ा थोड़ा अपना सीट जो है वो आगे मूव ऑन करोगे. सेम ऐसे ही हमारे ब्रेन के अंदर हो रहा है कि ब्रेन में ऑलरेडी देयर इज सम अमाउंट ऑफ ब्लड प्रेजेंट ऑलरेडी, बट ड्यू टू रप्चरिंग इन द ब्लड वेसल्स मोर अमाउंट ऑफ ब्लड इज कमिंग इन द ब्रेन एंड गेटिंग एक्यूमुलेटेड. सो टू गेट इट एक्यूमुलेटेड इन द ब्रेन, इट विल लीड टू डिसलोकेशन ऑफ द ब्रेन टिश्यूज एंड डिसलोकेशन ऑफ द ब्रेन स्ट्रक्चर विच आर ऑलरेडी प्रेजेंट इन द ब्रेन टू बी मूव फॉरवर्ड टू मेंटेन द नॉर्मल एक्यूमुलेशन. इसकी वजह से क्या होगा, देयर विल बी ब्रेन स्टेम कंप्रेशन. देयर विल बी ब्रेन स्टेम कंप्रेशन. अभी जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि आपकी क्लास में 40 स्टूडेंट्स का सीटिंग कैपेसिटी है, बट टू एकोमोडेट द 5 स्टूडेंट्स विच आर कमिंग फ्रॉम अदर क्लास, यू हैव टू मूव योर सीटिंग्स टूवर्ड्स और फ्रॉम योर ओरिजिनल प्लेस. इसकी वजह से क्या होगा कि द एटमोसफेयर इन योर क्लास विल बी इंक्रीज, क्योंकि 40 स्टूडेंट का कैपेसिटी होने के बाद यू आर एडजस्टिंग विद 45, तो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोडक्शन इज देयर, देन ऑक्सीजन प्रोडक्शन इज लेस, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोडक्शन इज मोर, तो यू हैव टू एकोमोडेट विद द एनवायरनमेंट. अभी क्या होगा, यू समटाइम सम ऑफ द स्टूडेंट्स में फील सफोकेशन. क्यों? क्योंकि 40 स्टूडेंट का कैपेसिटी है, 5 स्टूडेंट मोर आ जाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन ज्यादा होगा, ऑक्सीजन का प्रोडक्शन कम होगा, जिसकी वजह से कुछ स्टूडेंट को क्या होगा, सफोकेशन फील होगा. तो यही हमारे ब्रेन के अंदर हो रहा है कि ऑलरेडी ब्लड उसके अंदर प्रेजेंट था, फिर रप्चरिंग की वजह से एक्स्ट्रा ब्लड आ रहा है ब्रेन के अंदर, उसको एकोमोडेट करना है ब्रेन के अंदर, तो वो क्या कर रहा है, जो भी ब्रेन के स्ट्रक्चर्स हैं उनको आगे मूव ऑन कर दे रहा है, उनको आगे डिसलोकेट कर दे रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, देयर इज डीकंप्रेशन और कंप्रेशन ओवर द ब्रेन स्टेम. ब्रेन स्टेम के ऊपर कंप्रेशन पड़ रहा है, दैट विल लीड टू स्ट्रोक, क्योंकि कंप्रेशन की वजह से ब्लड सप्लाई डिस्कनेक्ट हो जाएगा एंड दैट विल लीड टू हेमरेजिक स्ट्रोक. समझ आया क्या होता है आपका हेमरेजिक स्ट्रोक का पैथोफिजियोलॉजी? तो कहाँ से शुरू हुआ था हमारा, ड्यू टू द कॉजेज. अब कॉज हमने क्या एज्यूम किया है, एन्यूरिज्म. अब नॉर्मल एन्यूरिज्म आर प्रोन टू गेट रप्चर वेरी इजीली बिकॉज दे आर बलून लाइक स्ट्रक्चर्स एंड ऑलरेडी द ब्लड वेसल्स आर गेटिंग थिन विद द यूज ऑफ ओवर ट्रीटमेंट ऑफ ब्लड थिनर और हाई ब्लड. किसी को हाई ब्लड प्रेशर है, अनट्रीटेड हाई ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, जिन्होंने ऑलरेडी हमारे ब्लड वेसल्स को थिन कर दिया है, उसकी वजह से देयर इज रप्चरिंग. तो एन्यूरिजम्स आर प्रोन टू गेट रप्चर वेरी इजीली विच लीड्स टू इंक्रीज्ड इंट्राक्रेनियल प्रेशर. बिकॉज हमारे ब्रेन के अंदर अभी अगर एन्यूरिज्म हो गया और वो रप्चर भी नहीं है, तो बट देयर इज एबनॉर्मल बल्जिंग, तो बल्जिंग की वजह से इंट्राक्रेनियल प्रेशर पड़ेगा. जब इंट्राक्रेनियल प्रेशर इंक्रीज होगा तो दैट विल लीड टू ब्रेन एडिमा. क्यों? क्योंकि ब्रेन के अंदर फ्लूइड एक्यूमुलेट हो रहा है. जब फ्लूइड एक्यूमुलेट होगा दैट विल लीड टू डिसलोकेशन ऑफ ब्रेन स्ट्रक्चर्स विच लीड्स टू ब्रेन स्टेम कंप्रेशन एंड विच लीड्स टू स्ट्रोक. फाइन, तो ये होता है हमारा पैथोफिजियोलॉजी. नाउ कमिंग टू द क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स. अब क्या क्या पेशेंट को साइन एंड सिम्टम्स एग्जर्ट करेंगे? ओके, तो साइन एंड सिम्टम्स विल इंक्लूड टोटल और लिमिटेड लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस. पेशेंट वुड बी अनकॉन्शियस और पेशेंट वुड बी लिमिटेडली कॉन्शियस. उनका ओरिएंटेशन नहीं होगा, फिर पेशेंट डिसओरिएंटेड रहेंगे, कंफ्यूज रहेंगे, डिप्रेसिव रहेंगे, फिर पेशेंट का जो मोटर एक्टिविटीज हैं वो डिक्रीज हो जाएंगे. मोटर एक्टिविटीज मीन्स द अगर आप पेशेंट को कोई स्टिमुलस दे रहे हो तो उसके लिए पेशेंट अपने हाथ पैर मूव कर रहा है या फिर किसी भी तरीके की मोटर स्किल्स एग्जर्ट कर रहा है, that is known as motor skills. So there will be total or limited loss of consciousness. The patient would be in unconscious state or a little conscious.
then nausea will be there, vomiting will be there, sudden and severe headache will be there, then rigidity of the back and neck is there. जो क्योंकि हमारा ब्रेन क्या है, हमारा ब्रेन के अंदर क्रेनियल नर्व्स होते हैं, स्पाइनल नर्व्स होती हैं, ब्रेन स्टेम के अंदर जो हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करती हैं. क्रेनियल नर्व्स हमारी पूरी बॉडी के मेन फंक्शंस को कंट्रोल करती हैं और स्पाइनल नर्व्स हमारे पूरे स्पाइनल एरिया एंड द अदर बॉडी पार्ट्स आर बीइंग कंट्रोल्ड बाय स्पाइनल नर्व्स. सो देयर विल बी, इफ देयर इज इंक्रीज्ड intracranial pressure, there will be rigidity in the back and neck, or you can say knuckle rigidity, जो हमारे digits होते हैं, we can easily move our digits, जो हमारे fingers हैं, उनकी knuckles होते हैं, there will be rigidity in the knuckles. Then pain in spine due to meningeal irritation, जो हमारी meninges हैं, हमारी brain की covering है, there will be irritation in that, and due to irritation in the meningeal region, there will be pain in the spine. Spinal pain will be there due to meningeal irritation. Then visual disturbances, patient को visual loss होगा, diplopia होगा patient को, myopia हो सकता है patient को, तो ये सारे visual disturbances होंगे. Visual loss हो सकता है, then diplopia हो सकता है, myopia हो सकता है, then dizziness होगा. Dizziness means swirling, मतलब सर घूमता है, चक्कर आ रहे हैं, that is dizziness. Then patient को confusion होगा, weakness होगा, numbness होगा over the face. Then depressive होगा patient, seizures के attacks हो सकते हैं, loss of balance होगा patient को. Patient क्यों? क्योंकि हमारे जो cranial nerves हैं, हमारे spinal nerves हैं, वो हमारे body के systems को maintain करते हैं. तो हम किस तरीके से how we are walking, how we are standing, how we are sitting, how we are lying down, how we are talking to somebody, how we are blinking, the all functions are being controlled by cranial and spinal nerves. So if there is imbalance in the cranial and spinal nerve functionality, there will be loss of balance, there will be movement disorders, problems with speech and swallowing, then disorientation will be there. Person will not be able to identify where he is, whom he is talking, what time it is. पेशेंट का पर्सन प्लेस एंड टाइम के लिए डिसोरिएंटेशन रहेगा. दीज आर द क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस और क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स. एक बार फिर से देख लेते हैं. क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स आर टोटल और लिमिटेड लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस. फाइन, तो पेशेंट कैन बी कॉन्शियस और पेशेंट वुड बी अनकॉन्शियस. अगर कॉन्शियस है तो दे आर नॉट easily replying to the stimuli. The nausea is there, vomiting is there, sudden and severe headache will be there, weakness and numbness over the face will be there, confusion is there, then rigidity of the back and knuckle rigidity is there, pain in spine due to meningeal irritation will be there, visual disturbances will be there, vision loss ho sakta hai, diplopia ho sakta hai, myopia ho sakta hai. Then patient ko depressive feeling aayega, seizures honge, loss of balance hoga, movement disorders honge, problems with speech or swallowing honge, and disorientation hoga. So these are the clinical signs and symptoms. Then next comes to the diagnostic evaluations. Diagnostic evaluations mein maine jab ischemic stroke aapko पढ़ा था, that time I have clearly said के हमारा जो diagnostic evaluation होगा किसी भी brain related condition में और neurological condition में, in that condition we have to collect the history very importantly. तो history collection के time पर हम क्या करेंगे, तो diagnostic evaluations में सबसे पहली चीज होगी हमारी history collection and physical examination. तो what we are going to collect in the history, patient का past health history we have to collect. Past health history plus present health history, जिसके अंदर present medical history, past medical history, present surgical history, past medical surgical history, then family history of any kind of communicable, non-communicable disease condition, any type of hypertensive diseases, diabetes, then stroke attacks if any there, then it includes in the family history, then medication history. Medications में patient drug abuse तो नहीं करता है, alcoholic तो नहीं है, किसी भी drug की वजह से या किसी भी medication की वजह से patient allergic तो नहीं है, क्योंकि किसी किसी patient को erythromycin से allergy होती है, किसी को penicillin से allergy होती है, some people are allergic to these type of antibiotics. So you have to ask to the patient and their family कि patient को किसी भी तरीके की medications के साथ में कोई allergy तो नहीं है. Then nutritional history, what kind of food patient prefers, vegetarian, non-vegetarian, क्योंकि it will have the non-vegetarian food have the effect on the lipid profile. Fine.
देन कोग्नेटिव परसेप्चुअल हिस्ट्री. कोग्नेटिव परसेप्चुअल हिस्ट्री इंक्लूड्स पेशेंट कितना ओरिएंटेड रहता है टुवर्ड्स टाइम पर्सन एंड प्लेस, अनकॉन्शियस तो नहीं है, या पेशेंट का जजमेंट किस तरीके का, इनसाइट किस तरीके का, एक्टिविटीज किस तरीके की हैं पेशेंट की, किसी भी तरीके का ट्रॉमेटिक स्ट्रेस तो पेशेंट को नहीं है, अगर ट्रॉमेटिक स्ट्रेस नहीं है तो किसी और तरीके का कोई जॉब रिलेटेड, स्कूल रिलेटेड, कॉलेज रिलेटेड या किसी भी टाइप का परसेप्चुअल पेशेंट को स्ट्रेस तो नहीं है. तो दीज कम्स अंडर द कॉग्निटिव परसेप्चुअल हिस्ट्री. तो दीज थिंग्स यू हैव टू कलेक्ट इन द हिस्ट्री कलेक्शन, लाइक past health history which includes present medical and past medical, present surgical and past surgical, then family history you have to include, medications you have to include, nutritional history you have to include and cognitive perceptual history you have to include. Then comes to the physical examination. So physical examination mein you have to check all the four steps, you have to follow all the four steps, observation, inspection, observation, palpation, percussion and auscultation. These four steps you have to perform. So क्या क्या चीज़ें चेक करनी है, यू हैव टू चेक फॉर द ग्लासगो कोमा स्केल, पेशेंट को कितना स्टिमुलस प्रोवाइड किया जा रहा है, कितना उसका रिएक्शन है टुवर्ड्स द स्टिमुलस और कितना उसका रिस्पॉन्स है टुवर्ड्स द स्टिमुलस, आई ओपनिंग, देन कॉन्शियसनेस लेवल, देन मोटर एक्टिविटी, देन सेंसरी एक्टिविटीज, क्या क्या है दैट यू हैव टू चेक अंडर द ग्लासगो कोमा स्केल, देन कोग्निटिव फंक्शंस यू हैव टू चेक, मोटर फंक्शंस यू हैव टू चेक, देन लैब इन्वेस्टिगेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट और इसके अंदर क्या क्या आएगा, CT scan you have to do, MRI you have to do, SPECT, S-P-E-C-T, SPECT means single photon emission computed tomography you have to do, then EEG, electroencephalogram you have to perform, advise the patient to take these investigation, then cerebral angiography, cerebrospinal fluid analysis, cerebral blood flow measures which is being done by cerebral angiography and carotid angiography. Then cardiac assessment you have to do. Cardiac assessment mein chest x-ray hoga, ECG hoga and cardiac enzymes honge. Then some additional studies what you have to ask the patient to perform is CBC, complete blood count, then prothrombin time to identify the ke patient ko kisi bhi tarike ka blood clotting to nahi ho raha hai, blood thinners to nahi diye ja rahe hain. So you have to perform for the prothrombin time, then electrolyte, you have to check for the electrolyte, then blood glucose level, renal and hepatic studies, lipid profile and ABG analysis. These are the diagnostic evaluations. So kya kya hai, sabse pehle aayega history collection, then hoga physical examination and lab investigations mein hoga CT scan, MRI, single photon emission computed tomography, EEG, then cerebral angiography, cerebrospinal fluid analysis, cerebral blood flow measures which is being done by cerebral angiography and carotid angiography, then cardiac assessment mein kya karna hai, ECG karna hai, chest x-ray karna hai and cardiac enzymes karna hai. Cardiac enzymes because agar kisi tarike ka myocardial ischemia hai ya inflammatory disease conditions hai wo usko check karne ke liye you have to perform for the cardiac enzymes. Then additional studies mein kya kya karna hai, CBC karna hai, prothrombin time check karna hai, electrolyte imbalance aur balance check karna hai, blood glucose analysis karna hai, then renal and hepatic analysis hona hai, lipid profile and ABG analysis. These are the diagnostic evaluations. Now comes to the management. To management jo humne ischemic stroke mein kiya tha, hamara management same rahega. To management mein kya kya tha, management mein sabse pehle include kya kiya tha hum logo ne, ओके तो सबसे पहले हमारा इंक्लूजन था प्लेटलेट इनहिबिटिंग मेडिकेशंस. तो प्लेटलेट इनहिबिटर्स हम क्यों देंगे, बिकॉज समटाइम्स प्लेटलेट्स, बिकॉज प्लेटलेट्स आर वर्किंग एज द ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर और दे इनहिबिट द और दे कैन फॉर्म द क्लॉट. अगर कहीं पे इंजरी हुई है तो हमारे प्लेटलेट्स आर फंक्शनिंग एज द डिफेंस, functioning as the defense. तो इसीलिए हमने platelet inhibiting medications देनी है. Example के लिए aspirin and okay. तो हमने aspirin provide करना है 50 mg per day. Then thrombolytics. Thrombolytics क्यों? क्योंकि अगर किसी भी तरीके का thrombus formation हुआ है, emboli formation हुआ है या any chances of having a blood clot formation, उसके लिए हमने थ्रोम्बोलाइटिक्स देने हैं पेशेंट को, दैट इज 0.9 mg/kg. इतना अमाउंट ऑफ क्वांटिटी हमने पेशेंट को थ्रोम्बोलाइटिक्स प्रोवाइड करने हैं. देन सर्जिकल मैनेजमेंट. सर्जिकल मैनेजमेंट में क्या क्या आता है, सर्जिकल मैनेजमेंट में एक ही चीज आएगी, दैट इज क्रेनियोटोमी. क्रेनियोटोमी बिकॉज मेनी पेशेंट
patients with a primary intracerebral hemorrhage are not treated surgically. जो primary intracranial hemorrhages होते हैं जैसे जिनमें rupture नहीं हुआ है या किसी patient को aneurysm है तो aneurysm के लिए we have to perform craniotomy ताकि वो आगे जाके या with time it won't be ruptured क्योंकि अगर rupture होगा तो it will lead to the hemorrhagic CVA. Then surgical evacuation is strongly recommended for patients with a cerebral hemorrhage if the diameter exceeds 3 cm. समझ आया? मतलब अगर किसी पेशेंट को रप्चर है, सेरिब्रल आर्टरी में रप्चर है एंड इफ द डायमीटर इज एक्सीडिंग 3 cm देन द क्रेनियोटॉमी इज मस्ट. देन क्रेनियोटॉमी इज मस्ट. तो सर्जिकल इवैक्यूएशन इज मोस्ट फ्रीक्वेंटली एकम्पनिस्ड बाय क्रेनियोटॉमी. मतलब अगर किसी पेशेंट को बहुत ज्यादा एक्यूमुलेशन ऑफ ब्लड है इन द ब्रेन तो वी हैव टू परफॉर्म क्रेनियोटॉमी. And with craniotomy, surgical evacuation will be there of the blood which is being accumulated in the brain. तो अभी patient को medical management भी हो गया, patient को surgical management भी हो गया. तो medical management में what we have given? Medical management में we have given platelet inhibiting medications plus thrombolytics. And surgical management में we have performed craniotomy. Craniotomy करके we have to accumulate, we have to what? What we are doing, we have to evacuate the excessive amount of blood which is being accumulated in the brain. उसको हमने evacuate करके बाहर निकालना है. Fine. तो अभी surgical management के बाद में patient को post-operative complications हो सकते हैं. अब वो post-operative complications क्या क्या हैं? Post-operative complications are intra-operative embolization. यानी कि patient को अगर ड्यूरिंग सर्जरी बिकॉज इट इज इंट्रोऑपरेटिव ड्यूरिंग सर्जरी पेशेंट को क्लॉट फॉर्मेशन हो सकता है एंड इफ वो क्लॉट फॉर्मेशन जो है अवॉइड किया गया या नेग्लिजेंस हो गया या किस अनइंटेंशनली वो नेग्लेक्ट हो गया जो एम्बोलस फॉर्म हुआ है या जो थ्रोम्बस फॉर्म हुआ है तो इट विल लीड द फर्दर कॉम्प्लिकेशन. वो कहीं पर भी बॉडी के किसी भी पार्ट में जाके जो आर्टरीज हैं या वेन्स हैं उनको एक्लूड कर सकते हैं जिसकी वजह से वो एरिया में ब्लड सप्लाई रुक जाएगी. फाइन. तो पेशेंट विल बी हैविंग इंट्रा ऑपरेटिव एम्बोलाइजेशन देन पोस्ट ऑपरेटिव इंटरनल आर्टरी एक्लूजन. अभी नॉर्मली हमने बहुत बार ऐसा सुना है कि छोटे हॉस्पिटल में सर्जरी हुई तो किसी डॉक्टर ने सर्जरी के टाइम पे सर्जिकल साइट पे नीडल छूट गया या स्पॉन छूट गया या फिर गॉज पीस अंदर रह गया सर्जिकल साइट पे. तो ये आजकल नॉर्मल प्रैक्टिसेस में होता है बट दिस इज टिपिकल, दिस इज अ वेरी डेंजरस प्रैक्टिस जो नेग्लिजेंस की वजह से होता है. तो नॉर्मली ये सब नहीं होता है. तो पोस्ट ऑपरेटिव इंट्रा आर्टरी ओक्लूजन में क्या होता है कि आफ्टर द सर्जरी पेशेंट का जो आर्टरी है जिसको ओपन करके उसका रिपेयरमेंट किया गया था उसके अंदर स्वेलिंग होके दैट आर्टरी इज बीइंग अक्लूडेड. अब ड्यू टू अक्लूजन द ब्लड सप्लाई इज देन फर्दर बीइंग इंटरप्टेड. पोस्ट ऑपरेटिव इंट्रा आर्टरी अक्लूजन का मतलब है कि आफ्टर द सर्जरी द आर्टरी विच इज बीइंग ट्रीटेड और विच इज बीइंग नॉर्मलाइज उसके अंदर इंफ्लामेशन की वजह से प्लाक फॉर्मेशन की वजह से थ्रोम्बस फॉर्मेशन की वजह से अक्लूजन है विच फर्दर मोर लीड्स टू डिक्रीज्ड ब्लड सप्लाई टू द ब्रेन. देन इट कैन पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस कैन हैव फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंसेस. देन नर्सिंग मैनेजमेंट. अभी नर्सिंग मैनेजमेंट हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्या किया था, सेम नर्सिंग मैनेजमेंट रहेगा आपका. तो फर्स्ट नर्सिंग मैनेजमेंट क्या है, assess the level of consciousness or responsiveness of the patient. Yani ki you have to assess the consciousness level of the patient and with the consciousness level of the patient you have to check for the responsiveness also because consciousness is different and responsiveness is different. If patient is conscious but not responsive that means patient is under subconscious state. So you have to identify the level of consciousness plus responsiveness of the patient. Then presence of any voluntary or involuntary movements of the extremities. पेशेंट की किसी तरीके का हाइपर एक्टिविटी तो नहीं हो रहा है, हाइपो एक्टिविटी तो नहीं हो रहा है. पेशेंट विल बी एबल टू परफॉर्म हिज और हर वॉलेंट्री मूवमेंट्स और इनवॉलेंट्री मूवमेंट्स इज देयर और नॉट. देन चेक फॉर द मसल टोन, बॉडी पोस्चर एंड पोजिशन ऑफ द हेड.
देन स्टिफनेस और फ्लैसिडिटी ऑफ द नेक, बिकॉज पेशेंट को नेक रिजिडिटी हो रहा था, पेशेंट को नकल रिजिडिटी हो रहा था, तो वी हैव टू आइडेंटिफाई, वी हैव टू चेक फॉर द स्टिफनेस और रिजिडिटी ऑफ द नकल्स एंड नेक. देन आई ओपनिंग, जो हमारा कॉन्शियसनेस एंड रिस्पॉन्सिवनेस में इंक्लूड हो जाएगा, आई ओपनिंग, पेशेंट आई पेशेंट रिस्पॉन्सिव है या नहीं है, साइज ऑफ द पीपल इज बींग चेंज और नॉट वाइल प्रोड्यूसिंग द लाइट ओवर देयर, देन प्यूपुलरी रिएक्शंस टूवर्ड्स द लाइट. तो ये दीज ऑल थिंग्स यू हैव टू कंसिडर इन responsiveness. Then color of the face, extremities, temperature and elasticity. Because patient को hemorrhagic CVA हो रहा है तो इसकी वजह से क्या होगा कि दूसरे body parts को sometimes blood supply decrease हो जाएगा. जब patients को blood patient के body parts में blood supply decrease हो जाएगा तो there will be decreased in the oxygen supply also. And with the decrease in the oxygen supply there will be cyanosis and bluish discoloration of the skin. So that's why you have to check for the color of the face, extremities, temperature and elasticity. Fine. Then quality and rate of pulse and respiration. You have to check for the quality and rate of the pulse. Rate of the pulse, depth kya hai patient ka, pulse ka wavelength. Wavelength you have to check for the wavelength. Then pulse, shady pulse hai ya rapid pulsation ho raha hai. Respiration check karna hai patient ka. Deep respiration hai, rapid respiration hai, shallow respiration. So you have to check for the quality and quantity of pulse, rate of pulse, then respiration you have to check. Then ability to speak and understand, because patient ke sare functions disturb ho rahe hain, patient ko swallowing difficulty tha, speaking difficulty tha, so now you have to check for the patient for ability to speak or understand. Suppose patient is able to speak but he is not understanding what you are saying, word jo aphonia hai wo patient ko ho jayega, so patient won't be able to understand the words what the other person is speaking. Then input and output charting you have to maintain and check for any type of bleeding. If there is any type of bleeding occurring, so you have to immediately inform to the physician. Then maintenance of blood pressure, because if you can't maintain the blood pressure, it will further damage the arteries in the brain, which leads to hemorrhagic shock. So ye aapka complete hota hai aaj ka lecture. तो लास्ट लेक्चर में वी हैव डिस्कस्ड इस्केमिक स्ट्रोक एंड टुडे वी हैव डिस्कस्ड हेमरेजिक स्ट्रोक. ओके, सो नेक्स्ट क्लास में व्हाट वी आर डिस्कसिंग इज कॉग्निटिव डिसेबिलिटीज. आपके डिलीरियम, डिल्यूजन, दीज ऑल थिंग्स वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट क्लास. ओके, थैंक यू.